क्रिएटर कहाँ गलतियाँ कर देते हैं, जैसे बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं जानते हैं वो लोग कहाँ से डाउनलोड होता है। सोचते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक कहाँ से लोड किया जाए, बैकग्राउंड इफेक्ट कहाँ से लोड किया जाए। आइए हम बताते हैं। क्रोम पे जाइए, मेमे साउंड इफेक्ट पर जाइए। आप देखिए पहला नंबर जो वेबसाइट आ रहा है इस पर क्लिक करिए और साउंड इफेक्ट आवाज़ सुनिए कौन सा वीडियो के अकॉर्डिंग लगेगा साउंड इफेक्ट। फिर यहाँ से क्लिक करिए, फिर इस दबा के डाउनलोड कर लीजिए। ऐसा ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट वीडियो में बैकग्राउंड कहाँ से लोड किया जाता है।